नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल निरोग फार्मेसी में। आज के इस वीडियो में हम लोग ऑडिमोंट एलसी सिरप के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, ऑडिमोंट एलसी सिरप का मौजूद सामग्री लेवोसिट्रेजिन और मोंटेलू कास्ट है। ऑडिमोंट एलसी सिरप का इस्तेमाल आमतौर पर बच्चों में एलर्जी के लक्षण को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, आगे हम लोग जानते हैं इसके प्रयोग के बारे में। तो दोस्तों, बच्चों में एलर्जी के लक्षण जैसे कि नाक का बहना, छींकना, खुजली, सूजन, जलन और आंखों में पानी आने जैसी समस्या के उपचार के लिए ओडिमोंट एलसी सिरप का उपयोग किया जाता है। चलिए दोस्तों, आगे हम लोग जानते हैं ओडिमोंट एलसी सिरप के डोज के बारे में। ओडिमोंट एलसी सिरप नवजात बच्चों को नहीं दिया जाता है। यह सिरप 5 वर्ष से अधिक आयु के बच्चों को दे सकते हैं। खुराक की बात करें तो 2.5 ml से 5 ml तक रात के समय लेने के लिए सलाह दिया जाता है। आगे हम लोग ओडिमोंट एलसी सिरप के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानेंगे दोस्तों। इसके कुछ समान साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि थकान रहना, सिर में दर्द होना, नींद आना, उल्टी होना, त्वचा पर रैश इत्यादि। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।